नमस्कार साथियों, मैं चंद्रजीत, आपका अपना DR चंद्रजीत यूट्यूब चैनल में स्वागत है। साथियों, इस ठंड के महीने में बकरी जो है ठंड से बहुत ज़्यादा डेथ कर रही है। तो यह ठंड के वजह से बकरी अगर डेथ कर रही है तो मान लीजिए बकरी को अगर ठंड लग जाती है तो किस तरह से देखभाल करना है, क्या ट्रीटमेंट करना है, क्या इंजेक्शन देना है, जिससे जो बकरी पालक है उनको किसी तरह का लॉस नहीं हो और बकरी स्वस्थ हो जाए। इसी पर हम अभी आपको वीडियो बताएंगे कि बकरी को अगर ठंड लग जाती है, नाक से डिस्चार्ज आने लगती है, बकरी कांपने लगती है, बकरी सिकुड़ करके खड़ा रहती है, उसका शरीर का जो केस है, रोआ जिसे कहते हैं, वह खड़ा रहती है, बकरी घेकोरी लगा करके रहती है, तो इस कंडीशन में समझ जाना है कि उसको ठंड लग गई है। तो जब ठंड लग जाती है तो क्या ट्रीटमेंट करना है वह आपको हम अभी बताते हैं। तो सबसे पहले जिस बकरी को अगर ठंड लग गई है उसको आपको गेस करना है। गेस यानी कि पहचान करना है कि इसको आखिर ठंड लगी है कि नहीं लगी है। तो जिस बकरी को अगर ठंड लग जाएगी उसको जो है नाक से डिस्चार्ज आती रहेगी, डिस्चार्ज आने लगेगी। बकरी जो है एक तरह से उसका शरीर का मोमेंट बिल्कुल धीमा पड़ जाएगी। धीमा कहने का मतलब बकरी बिल्कुल सुस्त हो जाएगी। सुस्त हो जाएगी, जब जहाँ बैठना चाहेगी वहाँ पर बैठी रहेगी, सही ढंग से जुगाली नहीं करेगी और वह एक तरह से जिस तरह से शरीर को सिकुड़ा कर रखेगी, सिकुड़ा कर यानी कि जिसे हम कहते हैं घेकुरी लगा कर के रखेगी, तो आपको समझ जाना है कि इसको ठंड लग गई है। तो इस कंडीशन में अब इंजेक्शन क्या देना है, सबसे पहले आपको यह समझना ज़रूरी है। तो अगर बकरी है अगर उसको ठंड लग गई है तो न्यूरोकाइंड प्लस नाम की इंजेक्शन आती है, मैनकाइंड कंपनी का न्यूरोकाइंड प्लस। यह न्यूरोकाइंड प्लस इंजेक्शन आपको देना है सबसे पहले। अगर बकरी का बॉडी वेट 25 से 30 केजी यानी कि 20 केजी के करीब है, 20 से 30 केजी के करीब है, तो उसको 5 ml यह न्यूरोकाइंड इंजेक्शन आपको दे देना है। सबसे पहला काम करना है 5 ml न्यूरोकाइंड यह इंजेक्शन दे देना है। दूसरा जो एक और इंजेक्शन देना है वह इंजेक्शन है टोनोफॉस। टोनोफॉस अगर 20 से 30 केजी के करीब बकरी है तो इसको यह टोनोफॉस 2 से 3 ml यह इंजेक्शन आपको दे देना है। उसके साथ आपको जो है एक ट्रैक्सोल जिसका कंपोजिशन सेफ्टेरियाजोन है, यह ट्रैक्सोल इंजेक्शन 500 mg देना है। 20 से 30 केजी के करीब है तो 500 mg यह सेफ्टेरियाजोन इंजेक्शन दे देना है। 500 mg इसमें जो है डिस्टिल वाटर रहेगी, डिस्टिल वाटर मिला करके अच्छी तरह से आपको दे देना है। अगर मान लीजिए यह 3 इंजेक्शन से तो आप बकरी का जो है ठंड लग गई है उसको कंप्लीट कर दीजिएगा। लेकिन बकरी का अगर फीवर है, कभी कभी क्या होता है कि ठंड के साथ साथ बकरी को फीवर हो जाती है, बुखार हो जाती है। अगर सांस में अगर बुखार है तो अगर बुखार रहेगी तो आपको चेक कर लेना है थर्मामीटर से, और साथ में एक नीमोसालाइट पैरासीटामोल का इंजेक्शन आती है, किसी भी कंपनी का आप ले सकते हैं। नीमोसालाइट पैरासीटामोल 1 ml आपको दे देना है। 20 से 30 केजी करीब है तो मात्र आपको 1 से 1.5 ml आपको यह नीमोसालाइट पैरासीटामोल इंजेक्शन भी लगा देना है। तो आपका बकरी का जो है ठंड तो बिल्कुल कंप्लीट हो जाएगी। साथ में अगर ठंड के वजह से फीवर है, फीवर भी बिल्कुल 10 से 15 मिनट के अंदर बिल्कुल ठीक हो जाएगी। तो साथियों, वीडियो फ़ायदेमंद रहा कि नहीं, नीचे कमेंट बॉक्स में लिख करके ज़रूर बताइए। नमस्कार।